बच्चों, कैसे हो? ओके, आज की अपनी एक्टिविटी है इंग्लिश के कुछ अल्फ़ाबेट्स हैं, उनसे अपने को क्या बनाने हैं? वर्ड्स बनाने हैं, है ना? ओके, सबसे पहले कौन आएगा? सप्रीना। चलो सप्रीना। वेरी गुड, चलो। ओके, वेरी गुड। फिर बेटे सी उल्टा लगा रखा आपने। सी ए टी, क्या बना? कैट। कैट मीन्स बिल्ली। वेरी गुड, चलो। एफ ए आगे टी, क्या बना? फैट। फैट मीन्स मोटा। जोर से बोलो बेटे। हाँ, ओके। क्या बना? एट नहीं बेटे, ईट। ईट मीन्स खाना। ओके, वेरी गुड, चलो। आर ए टी, क्या बना? रैट। रैट मीन्स चूहा। वेरी गुड, चलो किस्मत अली। हाथ साइड करो। पी ए टी, पैट। पैट मीन्स थापी या थपथपाना। ओके, वेरी गुड, चलो। एच ए टी, क्या बना? ओके, वेरी गुड। सभी बच्चों अपने लिए तालियां बजाओ।